ना अच्छा न बुरा, न रुका है न रुकेगा। चलती रहेगी यह जिंदगी, कभी किसी के साथ तो कभी इंतजार में। दोस्तों, मैं कबीर देवी बंदिता की लिखी हुई कहानी इंतजार के साथ आपके सामने हाजिर हो रहा हूं। हर शाम सूरज ढलते हैं, लेकिन आज ढलते सूरज में भी मुझे उगते सूरज की किरण नजर आ रही है। हवा में हिलते डुलते ये पत्ते, ये चिड़ियां आज मेरी ही हालत मुझे सुना रही है। लेकिन मैं उसे कैसे बताऊं? पिछले 5 घंटे से 60 पन्ने कुर्बान हो चुके हैं, लेकिन एक भी किसी काम का नहीं। अरे, बारिश भी शुरू हो गई। अच्छा हुआ ये बारिश भी आ गई। बारिश के इस छींटे से ये क्या पता, और एक पन्ना। डियर सौरभ, तुम खुशी लेकर आओगे या दुख देकर जाओगे, इसका तो ख्याल मुझे थी ही नहीं। कुछ थी तो सिर्फ तुम्हारा इंतजार, एक ऐसा इंतजार जिसको करने का हक भी शायद तुमने कभी मुझे दिया ही नहीं था। फिर भी इस दिल को कौन समझाता, बिना इजाजत के इंतजार कभी खत्म नहीं होती। 4 साल की ये इंतजार इतना तो सिखा दिया है, दिल से किसी का इंतजार करो तो ये इंतजार शब्दों में भी जान आ जाती है। अच्छा लगता है बिना तुम्हें कुछ कहे तुम्हारा इंतजार करना, ये जानते हुए भी तुम्हारा कल कभी नहीं आएगा। तुम्हारे नंबर को ब्लॉक लिस्ट में डालना, मेरी हर शायरी कहानी में तुम्हारा जिक्र करना। अगर सुबह तुम्हारा होता है तो मेरे हाथ की चाय तुम्हारे सुबह के नाम होती। तुम ऑफिस के लिए तैयार होते और लेट हो जाने का डर मुझे होती। तुमने कभी मुझे ये सब तुम्हारे साथ जीने नहीं दिया, लेकिन मैं जीने लगी थी तुम्हारे इंतजार के साथ। गलती तुम्हारी थी या मेरी, या हमारे वो बेनाम रिश्ते का पता नहीं। दोस्त बन नहीं सकते थे और प्यार कह नहीं सकते थे, और उस बेनाम रिश्ते को साथ लेकर चल नहीं सकते थे। वो बेनाम रिश्ता इतना भारी होगा पता नहीं था सौरभ, कि दोनों मिलकर भी उसे उठा नहीं पाएंगे। शायद अगर पता होता तो ये इंतजार आज मेरी नहीं होती। 4 साल का ये इंतजार बुरा नहीं था। तुम ना होते हुए भी ये इंतजार कभी तुम्हारी कमी महसूस होने नहीं दी। हर रोज दोस्तों के भीड़ में मौज मस्ती करने वाली मैं 4 साल कब अकेली तुम्हारे हर यादों के साथ गुजार दी पता नहीं चला। सच कहूं तो ये इंतजार मैंने दिल से की थी, लेकिन कब दिल से ये दिमाग में चला गया जिद बन के पता नहीं। जब तक इंतजार था तब तक मेरी जिंदगी में सिर्फ तुम और अकेलापन था, लेकिन जब जिद बन गया तब सिर्फ तुम और मैं। तुम्हारे साथ साथ खुद को भी समझने लगी। कुछ चीज तुमसे सीखी और कुछ चीज जिंदगी से। तुम शायद डर गए थे मुझसे और हमारे बेनाम रिश्ते से। तुम ये सोचने लगे थे किसी रिश्ते के नाम से मैं तुम्हें बांध ना लूं, आसमान में तुम्हारे उड़ने का सपना तोड़ ना दूं। लेकिन मैं तुम्हारे साथ उड़ना चाहती थी सौरभ, तुम्हें बांधना नहीं। लेकिन मैं ये भूल गई थी कि पंख तो सिर्फ तुम्हारा था, मेरी नहीं। मुझे आज भी याद है तुम्हारा वो खुशी के आंसू जो यूपीपीएससी का रिजल्ट आने पर तुम्हारे अनजाने में मेरे हाथ में गिर गया था, और मैं उस आंसू को मेरी अमानत समझ ली थी। तुम जाते वक्त ये बोल के गए थे, कभी जरूरत हो तो मुझे जरूर याद करना। लेकिन तुम तो बिना जरूरत के मुझे हर पल याद आ रहे थे। तुम्हारी खुशी, तुम्हारी तरक्की ही मेरी जरूरत बन गई थी। लेकिन एक दिन दिमाग में आया, तुम मेरी जरूरत बन सकते हो, लेकिन मैं तुम्हारी जरूरत क्यों नहीं बन सकती? जरूरत आने पर तुम मुझे याद क्यों नहीं कर सकते? हर पल मैं ही क्यों तुम्हें याद करूं? मानती हूं ये इंतजार मेरा था,
लेकिन वो बेनाम सा रिश्ता तो दोनों का था ना। गलती तुम्हारी नहीं थी सौरभ। तुम तो कभी मुझे अपनाए ही नहीं थे। बस थोड़ी देर साथ क्या चल दी कि मैं तुम्हें अपना समझने लगी थी। मुझे पता था हम दोनों के सफर सिर्फ वहां तक ही था, लेकिन उस सफर के बाद तुम्हें भूल पाना मुमकिन नहीं था। ये जात, धर्म, पद, समाज कभी मुझे तुम्हें लेकर सपना देखने की हिम्मत नहीं दी, लेकिन तुम्हारे बिना जीने भी तो किसी ने मुझे सिखाया नहीं था। फेसबुक, ट्विटर के जमाने में भी हम दोनों दूर रहे। मैं तुम्हारे खुशहाल जिंदगी में दखल नहीं देना चाहती थी, इसीलिए तुमसे दूर रह के तुम्हारे इंतजार की, और तुम शायद मुझे बोझ समझ लिए थे। तुम डिप्टी कलेक्टर बन गए और मैं एक छोटी सी शहर में एक बेनाम पहचान के साथ जीने लगी। तुम जाते वक्त हाथ थामे तो थे, लेकिन एक बार पीछे मुड़ के भी नहीं देखे। जहां तुम्हारा सफर शुरू हो रहा था वहीं मेरी सफर रुक गई थी। मैं उसी रास्ते में तुम्हारा इंतजार करने लगी जिस रास्ते में तुम कभी नहीं जाते। जब इंतजार करते करते थक जाती, किस्मत को कोसती, और अगर जाना था तो ये मिलाया क्यों। लेकिन तुम्हारा आना और जाना दोनों जरूरी था। अगर तुम ना जाते तो मुझे ये समझ में नहीं आती, अगर बेनाम रिश्ता इतना भारी हो सकता है तो बेनाम पहचान की ये जिंदगी कितनी भारी हो सकती है। तुम्हारा जाना जरूरी था। अगर ना जाते तो मैं कभी खुद की जरूरत समझ नहीं पाती। हमेशा तुमसे ही अपनी पहचान की मांग करती, लेकिन आज मैं आ रही हूं मेरी खुद की पहचान के साथ, और तुम्हारा मेरा एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन को साथ लेकर तुम्हारे शहर। अब इंतजार की बारी तुम्हारी है। कल 10 बजे कलेक्ट्रेट में मेरा इंतजार करना। एंड कीप ऑल फाइल्स रेडी। मंजिल आसमां जितना दूर नहीं, जमीन जितना पास नहीं, मिल जाएगी यहीं कहीं पे। तू बस थक कर रुक जाना नहीं। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं और एक नई कहानी और किरदारों के साथ। कबीर को आज्ञा दीजिए। चल के मिलेंगे साए बहार के, रुक जाना नहीं तू कहीं हार के। कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। ओ राही, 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 ओ राही। रुक गया है, तेरे आगे झुक गया है। सूरज देख रुक गया है, तेरे आगे झुक गया है। जब कभी ऐसे कोई मस्ताना निकले है अपनी धुन में दीवाना, शाम सुहानी बन जाते हैं दिन इंतजार के। ओ राही, ओ राही, ओ राही, ओ राही, रुक जाना नहीं तू कहीं हार के। कांटों के चल के मिलेंगे साए बहार के। ओ राही, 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 ओ राही।
चल दिल के सहारे, करती है मंजिल तुझको इशारे। देख कहीं कोई रोक नहीं ले तुझको पुकार के, ओ राही ओ राही ओ राही ओ राही। रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। ओ राही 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 ओ राही। चला था सपने ही लेके, कोई नहीं तो तेरे अपने हैं सपने ये प्यार के। ओ राही ओ राही ओ राही ओ राही। रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। ओ राही ओ राही।